नमस्कार। जय हिंद। आज का टॉपिक है जे स्केलर क्लाइंट कनेक्टर। ठीक है। जेड सी सी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है। चलिए, एक सॉफ्टवेयर है। ये चीज क्या है जी स्केलर क्लाइंट कनेक्टर, अगर आप देखें। ठीक है। तो अगर ये एक एप्लीकेशन है जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल होता है और एक वर्चुअल इंटरफेस क्रिएट करता है। एक मिनट, नीचे करो। जेड जेड ए सी एल ई आर जेड सी सी। अगर इसके बारे में अगर थोड़ा, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका डिटेल्स, जो थ्योरी पार्ट है वो कंप्लीट करूंगा। आज मैं सिर्फ इसका ओवरव्यू दे रहा हूँ। जिसके कनेक्टर पोर्टल अलाउ टू एडमिनिस्ट्रेटर व्यू डेटा फॉर रिमोट डिवाइस विद ऐप डिप्लॉय एज वेल एज मैनेज द पॉलिसी स्पेसिफाई। मतलब क्या कर रहा है, आपके सिस्टम में उसने एप्लीकेशन इंस्टॉल कर दिया, उसके बेस पे आपका सिस्टम का ऑक्सी है, इंटरनेट ट्रैफिक है, वो उसको कंट्रोल कर रहा है। ये आप बेसिकली इसको ऐसे समझ सकते हो जैसे हम लोग 40 क्लाइंट इंस्टॉल करते हैं, लेकिन वो एक वीपीएन सोल्यूशन है जिस बेस पे आपके सिस्टम को वो लोग कनेक्ट करते हैं। लाइक ग्लोबल प्रोटेक्ट है। ठीक है, वो भी है। तो इसी हिसाब से ये काम करता है। तो जी स्केलर भी आपके सिस्टम को मॉनिटर करने के लिए मतलब क्या करते हैं, आपको कंट्रोल करने के लिए इंटरनेट ट्रैफिक को। तो ये जेडसीसी आपके सिस्टम में इंस्टॉल होता है, और उसी बेस पे आपके रिमोट सिस्टम को वो मैनेज कर सकता है। ठीक है। तो ये बेसिक्स है। बाकी डिटेल्स मैं आप लोगों को बताऊंगा। कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर यहाँ पे भी देखें जेएसक्यूएल क्लाइंट कनेक्टर, तो इसमें भी बहुत कुछ दिया हुआ है। द मोबाइल वर्ल्ड नीड टू एक्सेस, बहुत कुछ दिया है। देखिए, ये क्लाइंट कनेक्टर आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो रहा है। हाउ टू वर्क, इसका बेनिफिट्स क्या है। ठीक है। अच्छा, और प्लेटफॉर्म देखो कैसे काम कर रहा है। ठीक है। तो ये क्या है, आप गूगल में भी डालोगे तो बहुत कुछ मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि यहीं से सब मिल जाएगा। मुझे भी हर चीज का 100% ज्ञान तो किसी के पास होता नहीं है। मुझे जितना पता हो रहा है मैं उतना ही बता रहा हूँ। अब आते हैं जी स्क्वायर क्लाइंट कनेक्टर पोर्टल। ये है, ये आपको ऐसे नहीं मिलता। आपको पहले जी जेडसीसी में लॉग इन करने के बाद, ठीक है, आपको पॉलिसी में आने के बाद जी स्क्वायर क्लाइंट कनेक्टर पोर्टल में अगर आप क्लिक करेंगे, देन यू विल गेट दिस काइंड ऑफ अ न्यू पोर्टल। ठीक है। इसमें तो ये आपके पास आ गया ऐसा एक न्यू डैशबोर्ड। तो डैशबोर्ड में देखिए आपको क्या दे रहा है, यूजर डिटेल स्टेटस और ऑल ओएस। तो यहाँ से अगर आप सर्च करो, किसी पर्टिकुलर यूजर को सर्च कर सकते हो। ठीक है। रजिस्टर्ड डिवाइस, कौन डिवाइस रजिस्टर्ड है, अनरजिस्टर्ड डिवाइस। ठीक है। रिमूवल पेंडिंग और रिमूव्ड, ये इसमें आपको मिल जाएगा। मतलब इसके रजिस्टर, मतलब जो, सोचो कि ये मेरा लैपटॉप है जिसमें मैं काम, इसमें मैंने जेडसीसी इंस्टॉल किया और इसको रजिस्टर कर दिया, तो वो मेरा रजिस्टर्ड में आएगा। इसको मैंने अनरजिस्टर कर दिया, अनरजिस्टर में रिमूवल पेंडिंग, ये अच्छा सब मिल जाएगा। दिखाते हैं आपको। देखो यहाँ पे जिसका कितना यूजर है, कितना सब्सक्रिप्शन है, कितने यूजर्स हैं, वो आपको दिख रहा है। ओएस टाइप्स हमारे पास तीन चार ओएस हैं। जैसे हो गया आपका विंडोज, सबको पता है, मैक पता है, लिनक्स, एंड्रॉयड और आईओएस भी है। माइक्रोसॉफ्ट का दो, ये सॉरी मैक का दो है, आईओएस हम फोन पे यूज करते हैं, मैक ओएस भी है। चलो, प्लान कनेक्टर, ये हो गया डैशबोर्ड का। अब होता है एनरोल डिवाइस, जिसके बारे में मैं अभी बात करता, रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड डिवाइस। देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा ऊपर लेके आता है। अगर आप इसको इसको ना ऐसे, एक प्रॉब्लम है, इसको आप नीचे लेके आओ। ठीक है। देखो, इसको ना इधर साइड से आप बहुत दूर तक लेके जा सकते हो। तो यही एक प्रॉब्लम, इसको ऐसे भी किया जा सकता है कि इसको, हाँ, ये आप लेफ्ट राइट एरो की अगर प्रेस करोगे, देखो यहाँ पे रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड। ठीक है। ये एक्टिव, मतलब क्या है, एक्टिव लास्ट 7 दिन से कौन कौन एक्टिव है, 30 दिन से कौन है, 120 दिन से कौन है। यूजर डिटेल पहले ही दिखा है, ऑल स्टेटर वही दिखा रहा है, ऑल ओएस वही दिखा रहा है। तो अब मुझे चाहिए भाई, मुझे रजिस्टर्ड डिवाइस दिखा दो जो मेरे इसमें रजिस्टर्ड है, विंडोज का है।
ठीक है, ये सब रजिस्टर्ड उसने दिखा दिया। अब देखो रजिस्टर क्या क्या है, इसमें बहुत सारे हैं। यूजर आईडी, यूनिक आईडी, वर्जन क्या है, कौन सा टनल यूज कर रहा है, मैक एड्रेस क्या है सिस्टम का, लास्ट में, ठीक है, लास्ट डाउनलोड कब हुआ है। अब आता है यहाँ पे, ये क्या चीज है, इसमें देखो पूरा डिटेल्स है। और इसमें एक होता है फोर्स रिमूव, जो हम लोग अभी रिमूव के लिए गए थे। और क्वारंटाइन है, इसमें कितना देखो, हेल्दी है, जेड पी ट्रू है, ये बहुत कुछ होता है। ठीक है, ये रिसे रिवार्ड ओटीपी है, लॉग आउट ओटीपी, डिस्क्रिप्शन, जेट क्लिक करना तो रिवार्ड स्टेटस, बहुत कुछ है। मुझे भी इतना सबके सबका डिटेल मुझे नहीं पता, ऑनेस्टली कह रहा हूँ। आपको जिस हिसाब से काम आएगा उस हिसाब से, लेकिन हाँ, इसको अगर आप डिवाइस को ट्रबल शूटिंग में आपको रजिस्टर डी रजिस्टर का काम आता है। यहाँ से आपको फोर्सली डी रजिस्टर, सोचो एक यूजर पहले एक लैपटॉप में यूज करता था, ठीक है, अब क्या कर रहा है, वो उसी लैपटॉप को छोड़ के दूसरे में यूज कर रहा है, नया लैपटॉप दिया ऑफिस ने, प्रमोशन हो गया बेटा का, हाँ, विंडोज से मैक दे दिया। तो अब क्या कर रहा है, वो तो पहले से लॉग इन है, रजिस्टर्ड है डिवाइस, तो अब उसी यूजर नेम पासवर्ड से फिर दोबारा लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि उसके पास तो दूसरा यूजर नेम पासवर्ड तो कंपनी नहीं देती, लैपटॉप कंपनी नया देता है। तो क्या करेगा, आप क्या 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 करना होगा आपको, उस यूजर को आपको यहाँ से सर्च करना होगा, ये एक्स वाई जी जो भी यूजर है, उसको सर्च करके यहाँ पे आके आपको उसको डिस रजिस्टर करना है, फिर उसको बोलना है कि भाई अब दोबारा ट्राई कर, तब उसका रजिस्टर हो जाएगा, ये भी एक ऑप्शन है। अनरजिस्टर्ड है, जो अनरजिस्टर्ड है, अब इसमें भी देख सकते हो कौन सा अनरजिस्टर्ड है, उसको भी आप रजिस्टर करते हैं। जो अनरजिस्टर्ड है उसमें क्या आता है देखते हैं, सेम इंफॉर्मेशन है जो अनरजिस्टर्ड है। देखो यहाँ पे, आ जाओ बाबू, कभी कभी थोड़ा लेट हो जाता है। सारे हवा में है, मतलब क्लाउड में है, क्लाउड मतलब जहां से बारिश होता है वहीं पे नहीं है। तो, ठीक है, इसका भी कोई डेटा सेंटर है, इसमें भी सभी फिजिकल डिवाइस कनेक्टेड है, सिर्फ पोर्टल जो बना हुआ है उसके बेस पे हम लोग इसको कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, दैट्स इट। क्लाउड का मतलब ये नहीं कि सब हवा में हो गया। अरे बेटा आजा, चलो, शायद गुस्सा हो गया। कोई नहीं, अगर इसको हम बंद भी नहीं, चलो ये दूसरे में चले जाते हैं, इसको आने दो। तो देखो एक ही पोर्टल मैंने दो बार खोला है, ठीक है। तो ये एनरोल डिवाइस का टैब ये होगा, मशीन टनल, ये मुझे टनल का कुछ आता ज्यादा पता नहीं हुआ है मुझे। अच्छा ये एक्टिव, अच्छा टनल, टनल है आपके सिस्टम में, अगर कितना टनल है, एक्टिव है इनएक्टिव है, वो इंफॉर्मेशन शायद यहाँ पे देता है। पेरेंट डिवाइस, अच्छा यहाँ पे भी कुछ नहीं है। हम्म, ये लोग जरा जाना हमसे दो बातें। हम्म, इसके बाद आता है ऐप प्रोफाइल, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इंटरव्यू का क्वेश्चन है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ऐप प्रोफाइल एंड फॉरवर्डिंग प्रोफाइल। ये आप तब तक पढ़िए, मैं आपके पास आऊंगा ये इसका सोल्यूशन लेके भी। ये अगर आप लिखेंगे भी है गूगल में तो भी आपको दिख जाएगा, डिफरेंस बिटवीन ऐप प्रोफाइल और ऐप प्रोफाइल में। देखिए बहुत सारे, ये विंडोज के लिए बना हुआ है, मैक के लिए अलग है, लिनक्स के लिए अलग है। तो विंडोज के लिए अगर है, यहाँ पे एक डिफॉल्ट प्रोफाइल रहता है, ठीक है। डिफॉल्ट प्रोफाइल में बहुत इंफॉर्मेशन है, यूनी अनइंस्टॉल पासवर्ड, लॉग आउट पासवर्ड। अगर आपके पास जेडसीसी इंस्टॉल है आपके सिस्टम में, तो आप चाहो तो उसको अनइंस्टॉल ना करने दे सकते हो, अनइंस्टॉल वो नहीं कर पाएगा। अगर सोचो कि किसी को देना है कि भाई तू अनइंस्टॉल कर, करके देख तेरा चल रहा है कि नहीं, तब उसको आप एक यूजर नेम पासवर्ड इनिशिएट करके दे सकते हो। ठीक है, पासवर्ड डिजेबल, डिजेबल जी आर, मतलब उसको राइट क्लिक करके हम लोग कहते हैं ना उसको, जब लोग कभी कभी हम लोग देखते हैं एंटीवायरस पासवर्ड डिजेबल करते हैं, एंटीवायरस को डिजेबल करवाई 15 मिनट के लिए, लेकिन वो नहीं होता क्योंकि उसमें पासवर्ड डाला होता है। पासवर्ड टू डिजेबल होता है, पासवर्ड टू डिजेबल जेड डी एक्स, जेड आई ए, जेड पी ए, ठीक है। अनइंस्टॉल के लिए पासवर्ड है एक्स, मतलब एग्जिट करेगा जेड पी ए से, उसके लिए भी पासवर्ड होता है। पासवर्ड टू एक्सेस डिस्क्रिप्शन, फॉरवर्डिंग प्रोफाइल होता है, यहाँ पे फॉरवर्डिंग प्रोफाइल का नाम रहता है, ठीक है। इंस्टॉल जस्ट क्लास सर्टिफिकेट, ठीक है, बहुत कुछ। ये लॉग फाइल साइज एमबी, कितना फाइल साइज का लॉग वो सेंड कर सकता है शायद,
डिजेबल लुकअप, ये यहाँ पे आप क्रिएट करो, क्लिक देखो रखोगे ना इसको कर्सर, तो आपको बता देगा ये क्या है। इफ यू चूज टर्न विद लोकल प्रॉक्सी द फॉरवर्ड प्रोफाइल एंड यू आर यूजिंग wpad, enable these to internet proxy explorer and edge browser. Follow the gclear client connector proxy setting internet wpad settings। तो पढ़ के आपको समझना है क्या है नहीं है। अरे बाप रे, इसमें बहुत कुछ है देखो। ये सारे किस मुझे भी नहीं पता है। ठीक है, लेकिन जब आप क्लाइंट कनेक्टर यूज करेगा तो ये, अरे अभी जो सिचुएशन है जिसके लिए रिकमेंड करता है टनल 2 डॉट, वो के लिए आप यूज करो। ठीक है। ये होता है डेस्टिनेशन एक्सक्लूजन, मतलब कुछ डेस्टिनेशन ये बाय डिफॉल्ट रहता है, मैंने भी देखा, ये बाय डिफॉल्ट रहता है, ये डेस्टिनेशंस को एक्सक्लूड करेगा, टनल में नहीं डालेगा। मतलब ये क्या होता है ना, ज्यादातर ये सब आपका लैन इंटरफेस, मतलब जो प्राइवेट आईपीज होते हैं, हमारा 10 डॉट का हमारा सिस्टम में रहता है, 172 का हमारा रहता है, 192 का रहता है। ठीक है, ये होता है यूनिकास्ट एड्रेस होता है ये। और ये आपका माइक्रोसॉफ्ट का जो एपीपा का आईपी एड्रेस है ये। तो ये सब एक्सक्लूड करते हैं, मतलब इस डेस्टिनेशन के लिए टनल पे ट्रैफिक नहीं जाएगा अगर इस डेस्टिनेशन में, लेकिन बाकी इसके सिवा जहाँ पे भी जाओगे सब टनल पे जाएगा, वही लिखा हुआ है डेस्टिनेशन इंक्लूड। ये देखो इंक्लूड कर रहा है 0.0 के लिए, मतलब ग्लोबल के लिए अगर जाता है तो यहीं पे जाएगा। डोमेन का डीएनएस है। और यहाँ पे आप अपना नाम, घर का नाम, पता, एड्रेस सब लिख सकते हो, ये बाय डिफॉल्ट पॉलिसी है। बाकी आप अपने हिसाब से भी पॉलिसी बना सकते हो। ठीक है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे पॉलिसी का ऑप्शन मुझे एनेबल नहीं है, मैक में भी है। ठीक है। एक तो खरीदने का सबका होता है एक एप्पल का लैपटॉप हो, लेकिन ऑनेस्टली कह रहा हूँ, मेरे पास भी एक फोन है, तो उसमें मैं ज्यादा फोन के सिवा कुछ करता भी नहीं हूँ इतना, और व्हाट्सअप यही तो है, मोबाइल पे अभी गेम मैं खेलता नहीं हूँ। अब आता है एडमिनिस्ट्रेटर में, देखिए इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। हर ऑप्शन में जाने के लिए मुझे थोड़ा नहीं बहुत टाइम लगेगा, मैं पढ़ रहा हूँ। ठीक है, तो एक छोटा सा हल्का सा ओवरव्यू दे रहा हूँ। ठीक है। अपडेटेड सेटिंग्स, और एक जगह मैं जाता हूँ जहाँ से आप अपना ये देखो रजिस्टर्ड डिवाइस, आप इसके ऐसे पहले तो आपको इसको डाउनलोड करना पड़ेगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो है मेरा विंडोज का सिस्टम है, तो देखो मैंने विंडोज में आया। देखो मैक के लिए क्या है, इसके लिनक्स के लिए तो और भी बुरा हाल है, एंड्रॉइड के लिए तो कुछ है ही नहीं, यहाँ पे छोड़ो। तो मैं एक काम कर रहा हूँ, मेरा ये X64 भी एमएसआई पैकेज भी होता है, ये एमएसआई पैकेज होता है जब आप बल्क इंस्टॉलेशन कर रहे हो जीपीओ से, ग्रुप पॉलिसी से। मैं इसको एक डाउनलोड कर रहा हूँ। देखो ये मेरा सिस्टम में डाउनलोड हो रहा है। अच्छा दिखा रहा है, 1 मिनट, चलो कोई नहीं, मैं इसको इंस्टॉल भी कर लूंगा, न्यू रिलीज अगर कुछ है तो। न्यू रिलीज मैक के लिए क्या है ठीक है, ये हो गया, मैं एक बार देखता हूँ क्या होता है। इंस्टॉल करते हैं। ये देखो इंस्टॉल भी हो रहा है, हाँ इंस्टॉल होने दीजिए ना क्या। ये फिनिश हो गया। अब ये आएगा कहाँ पे, मेरा यहाँ पे आना चाहिए, ये आ गया। मेरे पास यूजर नेम पासवर्ड तो है नहीं। ठीक है, तो लॉगिन तो मुझे करने नहीं देगा। ठीक है, ये देखिए मैनुअल लाइसेंस एग्रीमेंट, हाँ ठीक है मेरे पास है, मैंने पढ़ लिया। ठीक है, यहाँ पे आपको अपना नाम और ये देना पड़ेगा, टेस्ट एट द रेट जी। ऐसा मैं ऐसे ही दे रहा हूँ, इसमें काम हो गया, देखो ये नहीं है, तो कोई नहीं, ये नहीं होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या अबाउट ये वर्जन दिखा रहा है, तो ये आपको जब कनेक्ट मैं करके कहीं पे दिखा सकता था तो बढ़िया रहता, लेकिन कोई नहीं, मैं कनेक्ट तो नहीं कर पाऊंगा अभी। तो ये आपका ये इस जगह पे आ जाता है, तो इसको आप ये ऐसे ओपन कर सकते हो, जब भी आप ओपन करोगे यही आएगा। ठीक है, अगर इसको आप राइट क्लिक करके एक्सपोर्ट लॉक कर सकते हो, तो लॉक कहाँ पे एक्सपोर्ट होगा वो दिख जाएगा। और यहाँ से आपको तो एग्जिट का एक ऑप्शन है ही, आप उसके एग्जिट भी कर सकते हो।
तो ये कनेक्टर ऐप में क्या करते हैं, आप यहाँ से आपके मनपसंद चाहा जो है वर्जन को डाउनलोड कर ले। क्लाइंट कनेक्टर नोटिफिकेशंस, मैं टैब में ज्यादा गहराई नहीं जा रहा हूँ, मैं सिर्फ एक ओवरव्यू देख रहा हूँ क्या है। ऑडिट लॉग्स, अच्छा इसमें क्या होता है अभी तक नहीं पता। फॉरवर्डिंग प्रोफाइल, फॉरवर्डिंग प्रोफाइल में अच्छा ये यहाँ से वो जो फॉरवर्डिंग प्रोफाइल अपने ऐप प्रोफाइल में ऐड किया, तो ये डिफॉल्ट प्रोफाइल देखो, ये ऐप प्रोफाइल में कॉल था ना, ये डिफॉल्ट प्रोफाइल अगर करोगे यहाँ पे, तो ये देखो ये डिफॉल्ट लिखा हुआ है, यही प्रोफाइल वहीं पे कॉल है, जो प्रोफाइल यहाँ पे है फॉरवर्डिंग प्रोफाइल। इसमें क्या रहता है देखो, ये सिलेक्ट कंडीशन ट्रस्टेड नेटवर्क है, ट्रस्टेड नेटवर्क विद एवोल्यूशन, विंडोज डिवाइस सिलेक्शन, टर्ने ऑन टनल, लोकल प्रॉक्सी, ये टर्नल 2.0 ये रिकमेंडेशन है अभी के लिए। एडवांस टर्नल 2 कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स, अच्छा वीपीएन नेटवर्क, ये आपको पढ़ने के बाद ही समझ आएगा कि क्या है नहीं है। जब तक आप काम नहीं करोगे डिटेल में, तब तक आपको समझ नहीं आएगा कहाँ पे टिक देना है। स्प्लिट टनलिंग क्या होता है, ऑफ नेटवर्क क्या होता है, वीपीएन ट्रस्टेड नेटवर्क क्या होता है, ऑन ट्रस्टेड नेटवर्क क्या होता है, ऑफ ट्रस्टेड, ऑन ट्रस्टेड। ट्रस्टेड नेटवर्क जो अच्छा क्लाइंट कनेक्टर सपोर्ट, अच्छा ऐप सपोर्ट, क्लाइंट क्या क्या कर सकते हैं यहाँ के, हाइट लॉग जिसके क्लाइंट कनेक्टर, नेटवर्क परफॉर्मेंस में क्या सकता है। ये ना एक बहुत बड़ा एनवायरनमेंट है ये जो क्लाइंट कनेक्टर वाला पोर्शन है। इसमें मतलब क्या कुछ नहीं कर सकते आप, बहुत कुछ कर सकते हो आप, ऐसा भी है कि क्या नहीं कर सकते हो। कौन सा थर्ड पार्टी ऐप सपोर्ट करता है, डिवाइस क्लीन अप में क्या है, ठीक है, तो ये सब बहुत कुछ है। एडवांस में क्या है, जिस क्लास सर्विस, तो ये देखो इसमें सारे कुछ आपको चाहिए ऐसा भी नहीं है, सारे कुछ आपको नहीं चाहिए ऐसा भी। जिस कलर इंटरनेट एक्सेस इनेबल बाय डिफॉल्ट, जेड का भी है, यूजर एजेंट, ग्लोबल, ये तीन ऑप्शन चार ऑप्शन होते हैं। क्लाइंट कनेक्टर आईडीपी टोकन के साथ भी क्लाइंट कनेक्टर यूज हो सकता है। डिवाइस डिवाइस पोस्चर, अच्छा ये एक चीज बता दे, पोस्चर चेकिंग क्या होता है। पोस्चर चेकिंग वही होता है मतलब कि आपने किसी को बोला है कि आपको साथ कोई मिलने आ रहा है, तो आप उसको कैसे पहचानोगे, तब उस आप कहना कि भाई तू काला शर्ट पहन के आना, मुंह में आपके दाढ़ी है, सर पे थोड़ा ज्यादा बाल है, मतलब ये क्या है, आप कुछ हिंट दे रहे हो। अगर इस हिंट को, हाथ में मोबाइल होगा, उसका मोबाइल का नंबर आपके पास होगा, तो आप उस मोबाइल पे रिंग करके देख सकते हो। तो क्या उस व्यक्ति को पहचानने का जो हिंट आपके पास है, तो वही उसको पोस्चर चेकिंग कहते हैं। मतलब यहाँ पे अगर कोई जी स्केलर को इंस्टॉल कर रहा है, जैसे मैं अभी यहाँ पे इंस्टॉल करके लॉग इन कर रहा हूँ, तो ये तो ऑथेंटिक नहीं हुआ, राइट। अगर मेरे पास यूजर नेम पासवर्ड है, तो कह रहा है कि मैं किसी के पास चोरी करके लाया हूँ, कोई देख रहा दे रहा था, मैंने देख लिया, तो उसका क्रेडेंशियल मेरे पास आ जाएगा, मैंने अपने सिस्टम पे ट्राई कर रहा हूँ, तो उसमें लॉग इन करके इंटरनेट एक्सेस ले रहा हूँ या कुछ गलत काम कर रहा हूँ। तो इसके लिए पोस्टर चेकिंग होता है कि भाई अगर तुझे यूजर नेम पासवर्ड है भी, फिर भी तुझे ये इंफॉर्मेशन तेरे सिस्टम में होना चाहिए, देन आई कैन ऑथेंटिकेट यू। जैसे कि बोलेगा कि देखो अगर कि मिनिमम 80 होगा, ठीक है, डिटेक्ट तुम्हारे सिस्टम में विंडोज 10 का ये वर्जन मैंडेटरी होगा, तुम्हें जिस क्लाइंट क्लाइंट कनेक्टर 4.1 पॉइंट कुछ होना चाहिए, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको एक, देखो ये देना है विंडोज के लिए क्या, तो एक सेट ऑफ रूल्स बना दिए कि आपके सिस्टम में ये इंफॉर्मेशन होना चाहिए, तब जाके आपको डिवाइस ऑथेंटिकेट कर गया। जेट पर ये पोस्चर प्रोफाइल डिवाइस पोस्चर हो गया जेट। अब इसका भी एक है, देखो ये बना दिए, विंडोज का है, मैक का अलग है। एप्लीकेशन बाईपास, अगर कोई एप्लीकेशन आप जी, जो अगर सोचो मैं जी स्क्लेयर क्लाइंट कनेक्टर यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया हूँ मेरे सिस्टम में, एक चीज और देखता हूँ, ncpa.cpl, नेटवर्क वर्चुअल एचपी था नहीं, अभी तक वन।
तो जब भी मैं कर रहा हूँ कि ये, अब मेरा जब भी मैं जिस ट्रैकेट यूज कर रहा हूँ, मेरा इंटरनल ट्रैफिक के सब, एक्सटर्नल जो भी ट्रैफिक है सब इंटरनेट के थ्रू जा रहा है। अब क्या रहा है कि उसको एप्लीकेशन को कुछ बाईपास कर दो, जूम मीटिंग वो मेरा इन लोकल इंटरनेट से चला जाए तो क्या प्रॉब्लम है, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स का ट्रैफिक मुझे ये सब बाईपास के लिए सोचो कि आप क्या सिस्को वेबएक्स, तो सिस्को वेबएक्स यहाँ पे डाल दो, इस हिसाब से आपको आप डाल सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। या यूट्यूब डाल दो, यूट्यूब बाईपास, मैं ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ। एप्लीकेशन आपको बाईपास जो जो करना है, जो आपको डेटा सेंटर के ट्रैफिक से नहीं भेजना है, आपको अपना लोकल ट्रैफिक से, मैं अभी घर में बैठा हूँ ऑफिस के काम करूंगा। तो थोड़ी मुझे मैं अगर यूट्यूब चला दूं मेरे सिस्टम में, या मैं जूम मीटिंग कर रहा हूँ, तो वो मेरा लोकल इंटरनेट से जाएगा, मतलब यही कह रहा हूँ ना। ऐसी सिचुएशन है। थोड़ी मैं टनल होके ऑफिस के नेटवर्क होके, ऑफिस के डेटा सेंटर इंटरनेट से होके जाऊंगा, तो यही करेंगे डायरेक्ट प्रॉक्सी पोर्ट। मैं बाद में भी इसको पढ़ूंगा डिटेल में, अभी मुझे जितना पता है मैं बता रहा हूँ जिसके लिए ठीक है। ये क्या है, क्या दे रहा है ये, प्लेटफॉर्म सेटिंग्स, अच्छा प्लेटफॉर्म में, अच्छा ब्राउजर बेस्ड ऑथेंटिकेशन करोगे, वेब व्यू, अच्छा डिबग लॉग, एडमिनिस्ट्रेटर मैनेजमेंट, अच्छा जेड आई एडमिन, जेड पी एडमिन, ये शायद जो आप एडमिनिस्ट्रेटर हो उस वजह से उसके हिसाब से कुछ ऑथेंटिकेशन के लिए है। ठीक है, कितना ये है, जेड पी ए पार्टनर लॉग इन, ठीक है, अलाउ पार्टनर लॉग इन, अलाउ, अच्छा। तो ये मोटा मोटी एक ओवरव्यू है, ठीक है। तो यहाँ से जाने के बाद आपको यहाँ से निकलने के लिए भी ऑप्शन है, ये हो गया, डैशबोर्ड आ गया, प्रोफाइल हो गया। तो आप यहाँ से इसको लॉग आउट करोगे, गो टू बैक, जब गो टू बैक करोगे तभी आपको वो पोर्टल फिर क्लाउड एडमिन पोर्टल पे लेके चला जाएगा। तो ये था एक जेट सीसी का ओवरव्यू, ठीक है। इसका डिटेल्स डॉक्यूमेंटेशन में बना रहा हूँ आगे, और पढ़ते जाइए, आप भी गूगल करिए, गूगल में भी पढ़िए, हेल्प पोर्टल में पढ़िए, ठीक है। और थोड़ा मेरा वीडियो भी फॉलो अगर कर लेते तो थोड़ा मतलब विजुअल के साथ ये थोड़ा ओवरव्यू हो जाएगा आप लोगों को भी। तो कहाँ पे जाना है, पॉलिसी क्लाइंट कनेक्टर पोर्टल, ठीक है। तो यही है, बाकी आगे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपके साथ। तब तक आप एंजॉय करिए लाइफ को, पढ़िए, आगे बढ़िए। जय हिंद, वंदे मातरम।